हेलो बच्चों, ये देखो। आज हम करने वाले हैं मिट्टी लोडिंग। इस बड़े से ट्रक में, इस दूसरे वाले बड़े से ट्रक में और एक एक छोटे से ट्रक में। और ये खड़ी है हमारी जेसीबी मिट्टी लोडिंग करने के लिए। ये देखो, ये रहे इसके बड़े बड़े हत्थे। ये आगे वाला हत्था इसका, ये पीछे वाला हत्था। आज हम इससे करेंगे मिट्टी लोडिंग। ये देखो, ये हमारी जेसीबी जा रही है खदान के पास मिट्टी लोडिंग करने के लिए गई। ये देखो बच्चों, ये आ गई हमारी जेसीबी। इसमें आज हम करेंगे इससे मिट्टी लोडिंग। ये देखो, ये यहाँ पर आकर हमारी जेसीबी खड़ी हो चुकी है। अब बारी है इन ट्रक की। ये जाएंगे जेसीबी के पास मिट्टी लोडिंग करवाने के लिए। तो चलो इस छोटे वाले ट्रक को लेकर चलते हैं सबसे पहले ही। ये देखो, ये जा रहा है हमारा छोटा वाला ट्रक मिट्टी लोडिंग के लिए। देखो बच्चों, कितना प्यारा है हमारा ये ट्रक। चलो इसमें आज हम करने वाले हैं मिट्टी लोडिंग। ये देखो, इसको यहाँ पर पैक लगा दिया है हमने। अब हमारी जेसीबी करेगी इसमें मिट्टी लोडिंग। तो चलो इस आगे वाले हत्थे से करते हैं मिट्टी लोडिंग। बच्चों आ जाओ। ये देखो, ये हमारी जेसीबी बहुत ही ताकतवर है। तो चलो करते हैं जल्दी से मिट्टी लोडिंग। ये देखो, ये हमारी जेसीबी कर रही है मिट्टी लोडिंग। देखो बच्चों, कितनी पावरफुल है हमारी जेसीबी। क्या बात है, जेसीबी जल्दी जल्दी इस ट्रक में मिट्टी लोडिंग कर दो। ये देखो, ये जेसीबी कर रही है मिट्टी लोडिंग। ये हमारा, ये देखो बच्चों, ये हो चुके हैं इस ट्रक में पूरी मिट्टी लोडिंग। देखो कितना प्यारा लग रहा है, कितनी सारी मिट्टी आ चुकी है। हमारी जेसीबी ने 2 ही मिनट में इस ट्रक को पूरा भर दिया है। तो चलो इसको लेकर चलते हैं। बारी है उन दोनों ट्रक की। ये देखो, ये जा रहा है मिट्टी लोडिंग होकर रोड बनाने के लिए। ये देखो, ये जा रहा है हमारा ट्रक और ये चला गया। अब बारी है इन दो बड़े बड़े ट्रक की। तो चलो इन बड़े ट्रक को लेके जाते हैं और करते हैं इसमें मिट्टी लोडिंग। ये देखो, ये जा रहा है बड़े वाला ट्रक मिट्टी लोडिंग के लिए। देखो बच्चों, कितना प्यारा है ये ट्रक। ये आ गया हमारा ट्रक मिट्टी लोडिंग करवाने के लिए। तो चलो इसको सही से पहले बैंक लगा देते हैं। ये देखो, ये हमारा प्यारा सा ट्रक। ये काफी बड़ा है, इसको घूमने के लिए काफी जगह चाहिए। ये देखो बच्चों, ये काफी बड़ा ट्रक है हमारा। ये देखो, ये हमने इसको सीधा कर दिया है। अब यहाँ पर लगा देते हैं बैंक। ये देखो, यहाँ पर खदान के पास ये लग चुका है बैंक। अब यहाँ से करेगी हमारी जेसीबी इसमें मिट्टी लोडिंग। तो चलो जेसीबी जल्दी से इसमें मिट्टी लोड कर दो। ये देखो, यहाँ पर है हमारी खदान। यहाँ से हम करने वाले हैं मिट्टी लोडिंग। ये देखो बच्चों, ये हमारी जेसीबी कर रही है मिट्टी लोडिंग। जल्दी जल्दी करो जेसीबी, जल्दी से इसमें मिट्टी भर दो। ये देखो जेसीबी कितनी ताकतवर है बच्चों। ये देखो, ये हमारी जेसीबी कर रही है इस बड़े वाले ट्रक में मिट्टी लोडिंग। कितनी ताकतवर है हमारी जेसीबी। ये देखो बच्चों, ये है हमारी जेसीबी। तो चलो इसमें जल्दी जल्दी से करते हैं मिट्टी लोडिंग। ये देखो बच्चों, ये हमारी जेसीबी कर रही है इसमें मिट्टी लोडिंग। ये ट्रक काफी बड़ा है, इसको बहुत ही ज़्यादा टाइम लगेगा मिट्टी लोडिंग करने में, क्योंकि ये काफ़ी बड़ा ट्रक है। ये देखो बच्चों, ये बहुत ही बड़ा ट्रक है। इसको पूरा मिट्टी लोड करने में बहुत ही ज़्यादा टाइम लगेगा हमें। ये देखो, हमारी जेसीबी लगातार इसमें मिट्टी लोडिंग कर रही है। क्या बात है, जेसीबी जल्दी जल्दी इसमें मिट्टी भर दो। ये देखो, ये ट्रक भर चुका है पूरा मिट्टी से। ये देखो बच्चों, ये हमारा प्यारा सा ट्रक पूरा भर चुका है मिट्टी से। तो चलो इसको लेकर चलते हैं जल्दी से। ये जा रहा है हमारा ट्रक। ये देखो बच्चों, कितना प्यारा है ये ट्रक। इसमें हो चुकी है पूरी मिट्टी लोड। ये देखो, ये जा रहा है बच्चों, कितना प्यारा है। इसको बहुत ही ज़्यादा ताकत लगानी पड़ रही है। ये देखो बच्चों, ये गया हमारा ट्रक मिट्टी लोड होकर। अब बारी है इस लास्ट वाले ट्रक की। तो चलो इसको भी जल्दी से लेकर चलते हैं। ये देखो बच्चों, ये जा रहा है हमारा लास्ट वाला ट्रक। ये आ गया हमारा ट्रक यहाँ पर। अब इसको भी लगा देते हैं जल्दी से बैंक। ये देखो बच्चों, इसको जल्दी से लगाते हैं बैंक। ये आ गया हमारा ट्रक और ये खड़ी है हमारी जेसीबी तैयार। हेलो बच्चों, ये देखो बच्चों, अब इस लास्ट वाले ट्रक में जल्दी से कर देते हैं मिट्टी लोड। ये हमारी जेसीबी लगातार काम कर रही है। ये देखो, ये काफ़ी सारी मिट्टी लोड कर रही है। इस ट्रक में भी जल्दी से करते हैं बच्चों मिट्टी लोड। ये देखो, ये हमारी जेसीबी ने इस ट्रक में भी काफ़ी सारी मिट्टी लोड कर दी है। तो चलो इसको भी जल्दी से यहाँ से लेके चलते हैं। ये देखो, ये जा रहा है हमारा ट्रक बच्चों। आज हमने काफ़ी सारी मिट्टी लोड कर दी है। ये देखो बच्चों, ये रहे हमारे तीनों ट्रक मिट्टी से भरे हुए।
और ये रही हमारी जेसीबी।